को धर्म नहीं होता है, लेकिन मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बताऊं। इंटॉलरेंस का विक्टिम मैं हूं कश्मीर में। मेरे से बड़ा इंटॉलरेंस का विक्टिम हिंदुस्तान में नहीं है कोई। और जब मुझे निकाला गया, वहां की हर मस्जिद से एक आवाज आई, आजादी का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। कश्मीरी पंडितों, कश्मीरी खाली करो, अपनी औरतों और अपनी बेटियों को छोड़ के जाओ। एक भी मुसलमान उस पूरे कश्मीर में या पूरे हिंदुस्तान में उसने आवाज नहीं उठाई कि यह जो मुसलमान कर रहा है यह गलत है। सडनली आपको इंटॉलरेंस नजर आता है, सडनली आपको टॉलरेंट देश इंटॉलरेंस नजर आता है। प्रॉब्लम यह है कि आप सिलेक्टिव हो, आपको जो चीज सूट करती है आप उसके खिलाफ बात करते हो।